चीख आ गई। गॉड ब्लेस। ठीक है भाई। अरे यार अरे चीख तो चीख होती, गॉड ब्लेस यू बोला करो इस टाइम पे। ऐसे कौन गॉड ब्लेस यू बोलेगा आपको? ठीक आएगी तो गॉड थोड़े ब्लेस। से एटिकेट्स होने चाहिए। बीमार चल रहे हो आप, सबको फैलाओगे। वो देखो मेरी मैं तबीयत बची हुई हूँ, नहीं है मेरी, और पता नहीं क्या खराब करना है। है। अपने आप को थोड़ा सा ध्यान रखो। बेटा, छोटे बच्चे को भी मम्मी एटिकेट्स। मैं चीखा साथ में ये भी चीखी, क्योंकि हम दो जिस्म एक जान है ना, तो ये भी चीखी साथ में। पर मम्मी फालतू बात, मैं मतलब कुछ भी बोलोगे यार। भाई तुम दोनों को मैं क्या बोलूं? मम्मी मैंने छीका ही नहीं। मेरी वैसी तबीयत ठीक नहीं है इस टाइम। वो प्रियल क्या है बदतमीजी? अरे मैं पापा को बोलती हूँ कि प्रियल ने बदतमीजी कर रहा है। क्या कर रहा है प्रियल? हट जा, पीछे चला जा, बस हटा से।